So now if someone wants to start his or her journey as a BA, what that person should do? Freshers ko itna zyada pressure nahi hota. So freshers can start learning the core BA concepts. So BA wala role hai, kya zaruri hai ki that person should be from a tech background? Not necessary he should belong from a tech background. So Neha, jaise agar main aapse ek crisp roadmap poochu for someone who is just starting. Firstly, I'll suggest them go through YouTube videos. And I would suggest don't go for the courses. So if someone wants to get expertise in the business analyst field and wants to get a job, तो उसको क्या subjects और क्या tools and techniques learn करनी चाहिए? तो BA का ऐसा specific कोई tool नहीं है, but then आपको Jira आना चाहिए, because project का tracking वहाँ से होता है, all your stories और जो भी requirement है, तो Jira. So how does an interview process look like for a BA? Interview, the first two rounds are technical round. It is being taken by some technical person. Hi everyone, my name is Shivangi Tiwari and welcome to my channel. आज की पॉडकास्ट बहुत इंटरेस्टिंग होने वाली है क्योंकि आज की हमारी गेस्ट नेहा है. शी इज़ अ बिजनेस एनालिस्ट, बट बिफोर अ बिजनेस एनालिस्ट इनकी जर्नी स्टार्टेड एज अ मैनुअल टेस्टर एंड उसके बाद इन्होंने ट्रांजिशन किया टुवर्ड्स दिस फील्ड. मैंने ऑलरेडी बीए के ऊपर एक बहुत ही डिटेल वीडियो बना रखी है, बट एज यू नो एवरी जर्नी टीचेस आर समथिंग और द अदर. इनकी जर्नी भी बहुत इंटरेस्टिंग है, सो फ्रॉम हर वी विल अंडरस्टैंड कि किस तरीके से अगर आप बिजनेस एनालिस्ट बनना चाहते हैं सो आपका करियर पाथ क्या होना चाहिए, आपको किस तरीके के टूल्स एंड सब्जेक्ट्स को पढ़ना है, देन वॉट रोड मैप यू शुड फॉलो, एंड इवन इफ यू आर टेक और फ्रॉम अ नॉन टेक बैकग्राउंड कैन यू ट्रांजिशन इन टू दिस फील्ड और नॉट. सो अ लॉट ऑफ इनसाइट्स अबाउट बीए इन दिस वीडियो, बट बिफोर दैट जस्ट हिट द लाइक बटन. ऑल्सो गाइज, बिफोर स्टार्टिंग द पॉडकास्ट, let me reveal to you an exciting news. I'm running a scholarship for my audience who are preparing for business analyst role. ये scholarship आपको BA journey start करने में काफ़ी help करेगा. So इस scholarship के लिए आपको apply कैसे करना है उसके लिए आपको podcast के end तक रुकना पड़ेगा. Last में मैं आपको बताऊंगी कि किस तरीके से आप apply कर सकते हो इस scholarship में. So now let me welcome Neha on my channel. Hi Neha, how are you doing? Hey, hi Shivangi. I'm good. How are you? Thanks for inviting. I'm good too. Thank you so much. So Neha, can you briefly introduce yourself to my audience? Yeah, sure. So Neha this side, and I have done my engineering from Shivaji University. My background was electronics and telecommunication, and after doing engineering I got an opportunity to do an internship in one of the MNC company. While doing engineering itself, in third year I have done internship, and that's where I want to move into IT, and I got opportunity to do internship in the manual testing, and I have started my journey from there. ओके, सो नेहा, जब हम ईसी बैकग्राउंड से होते हैं, स्पेशली मैं अपना भी बताती हूँ, मैंने भी ईसी सेलेक्ट किया था, एंड द रीज़न फॉर सेलेक्टिंग ईसी वाज कि हम पब्लिक सेक्टर में जा सकते हैं. सो आपका मन नहीं हुआ कोर में जाने का, व्हाई डिड यू डिसाइड टू कम इनटू आईटी? एक्चुअली आफ्टर 10th आई हैव डन डिप्लोमा, एंड इन डिप्लोमा माय ट्रेड वाज इंडस्ट्रियल इलेक्ट्रॉनिक्स. सो मैं जहाँ से बिलोंग करती हूँ, बिलोंग फ्रॉम कोल्हापुर, तो वहाँ पे इंडस्ट्रियल एरिया इज गुड. वहाँ पे तब आई डोंट हैव आइडिया कि आईटी कुछ एग्जिस्ट करता है, बिकॉज वी डोंट हैव एनी आईटी पार्क ओवर देयर. सो माय एजेंडा वाज टू मूव इनटू इलेक्ट्रॉनिक्स, बट देयरफॉर आई हैव चूज द ट्रेड इलेक्ट्रॉनिक्स एंड टेलीकम्युनिकेशन व्हेन आई वाज डूइंग इंजीनियरिंग. बट व्हेन आई वाज इन इंजीनियरिंग बाय थर्ड ईयर आई गॉट टू नो दैट ओके देयर इज आईटी पार्क एंड वी कैन मूव इनटू आईटी, एंड देन माय जर्नी स्टार्टेड टुवर्ड्स द आईटी. Okay, so for how long you were a manual tester, and then how did your BA journey started? Okay, so I was in internship. Actually, I got opportunity to start my journey, and I have started with manual testing. But I have done internship when I was in third year final semester. तो जब मैंने join किया as an internship ना, तो I haven't got much opportunity because I was not fresher as well. मेरा कॉलेज भी ख़त्म नहीं हुआ था. देर आई अंडरस्टूड कि कॉर्पोरेट लाइफ क्या होती है, काम कैसे किया जाता है. माई कलीग्स हेल्प मी टू अंडरस्टैंड द वर्क, एंड फिर वहाँ से जब मेरा फाइनल ईयर ख़त्म हुआ, आई वॉज टच विद माई कलीग्स, एंड फिर उन्होंने मुझे बताया कि मैनुअल टेस्टिंग इतना स्कोप नहीं है. इफ़ आई वॉन्ट टू लीड द फ्यूचर, आई वॉन्ट टू सी समथिंग डिफरेंट. सो आई हैव डन कोर्स इन डेवलपमेंट ऑफ जावा, Python, in testing also I have done certification, ISTQB, and then I started my journey again in the IT with the development plus testing, so small enhancement, and in our project we had one BA. So then I understood, okay, we have one designation called BA who collaborates with the stakeholders, deals with them, brings the requirement, guide us how to develop the things and how to develop the stuff. And from there, I thought, okay, why not BA?
एंड देन माई जर्नी फॉर बी ए स्टार्टेड. ओके, सो ब्रीफली तो आपने बता दिया कि व्हाट अ बिजनेस एनालिस्ट डू, बट कैन यू टेल अस इन अ लेमैन्स टर्म कि एग्जैक्टली बिजनेस एनालिस्ट का रोल क्या होता है, कहाँ पर आता है, हाउ डू दे कोलैबोरेट विद द स्टेक होल्डर्स? सो आई विल एक्सप्लेन द बिजनेस एनालिस्ट टर्म इन वेरी लिमिटेड लैंग्वेज. फॉर एग्जाम्पल, लेट्स से अगर आपको इंडिया में कोई भी लोकेशन से हो, फॉर एग्जाम्पल लेट्स से पुणे, एंड यू आर प्लानिंग वन टूर टू थाईलैंड. तो ना जब आप थाईलैंड जाने वाले हो तो आपको कुछ पता नहीं है उसके बारे में कि उसमें सिटीज़ कितने हैं, साइट सीइंग क्या है. सो व्हाट यू विल डू, यू विल हायर सम टूर प्लानर और एजेंसी. फिर वो एजेंसी आपसे डिटेल्स लेंगे, राइट? बिकॉज एजेंसी कैन नॉट यू नो क्रिएट प्लान बाय देमसेल्फ एंड सेंड टू यू एंड बुक द होटल्स अकॉर्डिंगली. सो एजेंसी विल कनेक्ट विद यू, दे विल आस्क योर रिक्वायरमेंट, हाउ मेनी डेज इन विच मंथ, how many nights and how many days you are planning, which cities you are willing to visit, which sightseeing locations you are willing to visit, plus with whom you are visiting, because that also makes a lot of difference. So this is nothing but ye wo requirement collect karegi aapki tour agency, and then they'll create a short plan for you. And once the short plan is created, they'll again send to you that plan. और फिर आप प्लान रिव्यू करोगे, आपको अच्छा लगेगा तो आप कंटिन्यू करोगे प्लान, नहीं तो आप फिर कैंसिल करोगे प्लान, चेंजेस करोगे उसमें. एंड देन द टूर एजेंसी आफ्टर यू अप्रूवल विल स्टार्ट डूइंग बुकिंग्स, राइट? नॉर्मली यही होता है. तो सिमिलरली बिजनेस एनालिस्ट का भी आईटी में यही रोल है. लेट्स से अभी एक क्लाइंट है, उसको एक एप्लीकेशन डेवलप करना है, ठीक है, या फिर एक एप्लीकेशन ऑलरेडी डेवलप्ड है, उसमें कुछ एनहांसमेंट करना है. अब क्लाइंट को एग्जैक्टली पता नहीं होता है एनहांसमेंट क्या करना है, बस उनको एक गोल पता होता है, जैसे कि एक एप्लीकेशन है जोमैटो. तो जब जोमैटो बना होगा तो एजेंडा बस इतना ही था कि एक एप्लीकेशन बनाना है जिससे फूड डिलीवर हो सके. तो बिजनेस एनालिस्ट का यहाँ पर रोल ये है कि वो स्टेक होल्डर्स के साथ कोलैबोरेट करे, उनके साथ रिक्वायरमेंट डिस्कस करे, रिक्वायरमेंट कलेक्ट करे, फिर जो भी रिक्वायरमेंट कलेक्ट की है उसको डॉक्यूमेंट करे. नाउ डॉक्यूमेंटेशन इज़ नॉट ओनली द स्टफ, क्योंकि डॉक्यूमेंटेशन में कुछ मिसअंडरस्टैंडिंग हो सकती है, राइट? देयरफॉर डायग्राम्स आते हैं. नाउ डेज वी आर यूजिंग वायर फ्रेम्स, स्क्रीन्स, मॉकअप्स, प्रोटोटाइप्स. तो ये सारे डायग्राम्स भी बनाए, वो डॉक्यूमेंट में ऐड करे, एंड देन अगेन ही विल गो टू दी बिजनेस जो कि आपके स्टेक होल्डर्स है फॉर साइन ऑफ. जब उनसे साइन ऑफ आता है देन ही विल गो टू योर टेक टीम. योर टेक टीम इज नथिंग बट योर डेवलपर्स एंड टेस्टर्स. एंड फिर वो टेक टीम को एक्सप्लेन करेगा, ओके सो दिस इज द रिक्वायरमेंट, दिस इज द एप्लीकेशन विच वी नीड टू डेवलप. एंड देन ही विल एक्सप्लेन हिम देम ऑल द रिक्वायरमेंट्स, उनके अगर कुछ डाउट्स हैं तो वो क्लियर करेंगे, एंड देन आवर डेवलपमेंट विल एक्चुअली स्टार्ट. सुनेहा, ये जो बीए वाला रोल है, क्या जरूरी है कि दैट पर्सन शुड बी फ्रॉम अ टेक बैकग्राउंड और कैन बी फ्रॉम अ नॉन टेक बैकग्राउंड एज वेल? नॉट नेसेसरी शुड बिलोंग फ्रॉम अ टेक बैकग्राउंड. इफ ही इज फ्रॉम नॉन टेक, जैसे कि मैंने देखा है कि कॉमर्स के लोग भी आ रहे हैं एज एन बी ए. एम बी ए इज कॉमन. इकोनॉमिक्स इफ यू हैव डन बी एस सी, एम एस सी, सो एनी पीपल कैन मूव इन टू दिस पर्टिकुलर एज एन बिजनेस एनालिस्ट. आई थिंक दी क्वालिटी विच दे नीड इज स्ट्रॉन्ग कम्युनिकेशन स्किल्स एंड कॉन्फिडेंस, दैट्स इट. ओके, गॉट इट. सो नाउ इफ समवन वांट्स टू स्टार्ट हिज और हर जर्नी एज अ बीए, व्हाट दैट पर्सन शुड डू? देर कैन बी टू टाइप्स ऑफ पीपल. फर्स्ट वन विल बी फ्रेशर. तो आई विल सजेस्ट कि अगर फ्रेशर्स को स्टार्ट करना है तो फ्रेशर्स को इतना ज़्यादा प्रेशर नहीं होता, ओके, बिकॉज दे आर जस्ट फ्रॉम अ कॉलेज एंड कॉलेज में इतना प्रैक्टिकल एग्जाम मतलब एक्सपीरियंस नहीं मिलता. सो फ्रेशर्स कैन स्टार्ट लर्निंग द कोर बी ए कंसेप्ट. दे कैन फॉलो द सिलेबस एज पर द बी ए बुक विच इज़ द स्टैंडर्ड बुक, एंड दे कैन गो विद द कंसेप्ट लाइक रिक्वायरमेंट गैदरिंग्स, स्टेक होल्डर्स, वट आर द स्टेक होल्डर्स, वट आर देयर टाइप्स, what is stakeholder management, what is requirement gathering, what is the requirement gathering process, it types, documentations, diagram. They can start with this concept and this should help them to get the opportunity. If you are an experienced people, then obviously aap finance mein agar experience ho ya fir aap kisi bank se ho ya fir aap sales team se ho, to that particular experience can be your domain. So you can seek an opportunity where that experience you can use 50% as a domain knowledge, and then again all these BA concepts which I just explained for the freshers, you can use those concepts as an BA knowledge and you can combine them, and then you can try moving into IT. Plus I think you should focus on scenario based questions as well, or scenario based conditions. Jaise ki you are a BA, right? You are handling a team. It can be of 15 to 20 people. तो आप उन लोगों को हैंडल कैसे करोगे? देयर विल बी एन नंबर ऑफ थिंग्स हैपनिंग इन योर टीम.
सो आप उस सिनेरियो को कैसे हैंडल करोगे, जैसे कि पीपल मैनेजमेंट हो गया, टीम मैनेजमेंट हो गया, तो ये सारी चीज़ें कुछ कंसेप्ट्स आते हैं फ्रॉम प्रोजेक्ट मैनेजमेंट. सो वो भी कंसेप्ट एक्सपीरियंस लोगों को सीखना चाहिए या फिर गो थ्रू करना चाहिए. गॉट इट, गॉट इट. तो आपने तो नेहा अपनी जर्नी यू स्टार्टेड 7 years back, सो उस टाइम पर सिनेरियो क्या था जॉब मार्केट का एंड अभी क्या डिफरेंस आप देख सकते हो इन द जॉब मार्केट सिनेरियो फॉर अ बिजनेस एनालिस्ट रोल? ओके, सो मैंने जब स्टार्ट किया था ना, टू बी ऑनेस्ट, इतनी बिजनेस एनालिस्ट के बारे में अवेयरनेस नहीं था. सो जैसे कि मैंने बोला कि आई हैव डन इंटर्नशिप एंड आई वॉज कनेक्टेड विद माई कलीग्स एज वेल, तो जिन्होंने भी मुझे सजेशन दिया, दे वर आइदर गोइंग टू डेवलपमेंट और गोइंग टू टेस्टिंग. तो मुझे पता नहीं था कि डेवलपमेंट एंड टेस्टिंग छोड़ के भी कुछ है. देयरफॉर आई हैव डन लॉट ऑफ कोर्सेज इन डेवलपमेंट, सर्टिफिकेशन इन टेस्टिंग, एंड देन व्हेन आई केम इनटू आईटी, आई गॉट टू नो देयर आर सम अदर डेजिग्नेशंस और अदर टीम्स लाइक सपोर्ट टीम, ऑपरेशनल टीम, विच आर ऑल्सो अ पार्ट ऑफ योर जर्नी. एंड देन वहाँ से जब मुझे आइडिया हुआ कि देर इज़ सम BA who you know gathers the requirements and is a main person who collects the requirement and explains to developer, तब मुझे बहुत लोगों ने ये भी बताया था कि BA का रोल इतना efficient नहीं है. एंड द रीज़न बिहाइंड इज, पहले BA का जस्ट एक ही काम था कि तुम रिक्वायरमेंट गैदर करके लाओ एंड दे दो, एंड देन आर टीम दे डेवलप एंड दे यू नो डिलीवर. एंड मैंने तो मेरे एक्सपीरियंस में ये भी देखा है कि फ्यू बिजनेस एनालिस्ट विच आर रियली गुड एक्सपीरियंस, हैविंग 10-15 years ऑफ एक्सपीरियंस, दे आर डूइंग टेस्टिंग, सो विच इज़ नॉट गुड, राइट? तो देयरफॉर जब मैं स्विच कर रही थी तो मुझे बहुत लोगों ने बोला कि BA doesn't have future, तो प्लीज़ तुम इसमें स्विच मत करना. बट वट आई थॉट इज इट्स अ गुड रोल एंड लेट मी हैव अ ट्राई. तो मैंने जस्ट ऐसे ही कोर्स करके एक सर्टिफिकेशन करने का सोचा, एंड देन अ वेव कम वेयर वी स्टार्टेड गेटिंग लॉट ऑफ रिक्वायरमेंट्स इन BA, एंड दिस वेव आई बिलीव इट स्टार्टेड इन 2020 एंड 21 समटाइम बिटवीन. एंड द रीज़न बिहाइंड दिस अगेन इज वी आर नाउ यूजिंग अजाइल मेथोलॉजी. सो अजाइल मेथोलॉजी में क्या होता है ना कि यू आर डिलीवरिंग कंटिन्यूअसली दैट टू इन स्प्रिंट. सो यू नीड अ BA और यू नीड अ स्क्रम मास्टर हु गैदर्स रिक्वायरमेंट, हु राइट ऑल द यूजर स्टोरीज, एंड देन शेड्यूल ऑल द रिफाइनमेंट सेशंस, शेड्यूल ऑल अजाइल सेरेमनीज एंड कंडक्ट इट स्मूथली. तो अभी दैट्स वाई द विच आई थिंक दिस इज़ द रीज़न अभी BA की रिक्वायरमेंट बहुत हो चुकी है इन मार्केट. दैट मेक्स सेंस. एजाइल मेथोडोलॉजी की वजह से काफ़ी सारे चेंजेस आए हैं, टीम्स का स्ट्रक्चर काफ़ी ज़्यादा चेंज हुआ है. पहले वाटरफॉल मॉडल में इतना ज़्यादा टीम स्ट्रक्चर्ड नहीं हुआ करती थी, अभी इट हैज़ चेंज अ लॉट. सो यू आर राइट इन दैट सेंस. सो नेहा, इफ यू टॉक्ड अबाउट सम कोर्स एंड सर्टिफिकेशंस अभी थोड़ी देर पहले, व्हाट वर दोज कोर्स एंड सर्टिफिकेशंस दैट यू डिड टू ट्रांजिशन इन दिस फील्ड? So, firstly, I went through the basic course which I have done from Udemy, and from here and there, just to understand the BA concept, I took the syllabus, and then I thought I should move to the certification. So, I have done certification called CSPO of Agile because I wanted to become Agile BA, because मुझे ये पता था कि waterfall में BA का इतना काम नहीं है या फिर इतनी opportunities भी नहीं है. So I have done my most of the certification in Agile, CSPO, CSM, which is Certified Scrum Master, and then I am currently doing certification of CSP of under Scrum Master. It's like Certified Scrum Professional of Scrum Master. ठीक है, आप ये courses Udemy से ही कर रहे हो? नहीं, दिस इज द सर्टिफिकेशन, ग्लोबली रिकॉग्नाइज सर्टिफिकेशन, जो स्क्रम अलायंस नाम का एक साइट है वहाँ से आप कर सकते हो. And there are many institute जो आपका ये certification करा के लेते हैं. This is globally recognized certification. Okay, got it. So if someone wants to get expertise in the business analyst field and wants to get a job, तो उसको क्या subjects और क्या tools and techniques learn करनी चाहिए? तो टूल्स आई गो, वैसे तो BA का ऐसा स्पेसिफिक कोई टूल नहीं है जो BA यूज़ करता है. जैसे कि डेवलपमेंट में इक्लिप्स होता है, टेस्टिंग में सेलेनियम होगा, तो BA का ऐसा स्पेसिफिक कोई टूल नहीं है. बट देन आपको जीरा आना चाहिए, बिकॉज प्रोजेक्ट का ट्रैकिंग वहाँ से होता है, ऑल योर स्टोरीज और जो भी रिक्वायरमेंट है, तो जीरा इज़ मैंडेटरी. उसके बाद एज अ BA यू नीड टू ड्रॉ द डायग्राम्स, तो डायग्राम्स के लिए वी हैव पालसमिक, वी हैव MS Visio,
प्लस एक फ्री टूल है जहाँ पे आप इजीली कभी भी जाके डायग्राम ड्रॉ कर सकते हो एंड दैट इज draw.io. इसके बाद और टूल्स SQL, इफ यू हैव लिटिल बिट ऑफ SQL नॉलेज इट इज़ एन एडवांटेज. बट SQL कम्स इन डेटा साइंस बट देन BAs also यूज SQL. सो इफ यू हैव द नॉलेज इट इज़ एड ऑन एडवांटेज. अगर आप एक्सपीरियंस BA हो, यू हैव 4-5 years ऑफ एक्सपीरियंस, एंड आई वुड सजेस्ट कि स्टार्ट लर्निंग द टूल्स लाइक पावर BI, Tableau as well. So I think these are some essential tools. Got it. And what about the subjects? Which kind of subjects? अगर जैसे if some अगर हमें कोई कहता है कि development के लिए पढ़ना है या किसी product based company में switch करना है तो interview में क्या आएगा? लिए ऐसे पढ़ लो. So वैसा. Okay. I'm asking subject. Okay. तो subjects पहले तो आपको पूछा जाएगा कि आपको requirement gathering के बारे में पता है क्या? And what is requirement gathering? So it's a digging process from the client. Requirement digging process. तो उसके types क्या है? ये पूछा जाएगा. Documentations. तो हम लोग documentations like BRDs, FRDs, SRS ये बनाते हैं. तो ये वाला important है. Diagrams. तो diagrams के भी बहुत सारे types होते हैं, जैसे कि wireframes है, prototypes है. तो difference क्या है wireframes and prototype? Then again you have diagrams like UML diagrams, activity diagrams. तो ये सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट है. इसके बाद रिक्वायरमेंट जो होती है तो वो कैसे कलेक्ट की जाती है, बट कलेक्ट करने के बाद व्हाट इज़ द रिक्वायरमेंट लाइफ साइकिल. सो दीज आर द मेजर पास अलॉन्ग विद दिस सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट लाइफ साइकिल. देर आर 7 stages, राइट? तो ये भी आपको पता होना चाहिए. और इसमें कितने मेथोलॉजीज है? देर आर एन नंबर ऑफ मेथोलॉजीज, बट स्टैंडर्ड यू शुड बी नोइंग वाटरफॉल एंड एजाइल. And understood. If you are experienced people, then I would again say कि ये basic रहा, तो this is for freshers. But आपको जो पूछा जाएगा वो is real time scenario based questions. जैसे कि आप team कैसे handle कर रहे हो, आपको conflicts क्या आ रहा है project में, जैसे कि change request है तो आप उसको handle कैसे कर रहे हो. If your stakeholders are stubborn with some requirement which is not practically possible or feasible to develop, तो आप उसको कैसे handle करोगे. तो ऐसे scenario wise questions experienced लोगों को पूछे जाते हैं. Got it. So, नेहा, जैसे अगर मैं आपसे एक क्रिस्प रोड मैप पूछूं फॉर समवन हु इज जस्ट स्टार्टिंग हिज और हर बिजनेस एनालिस्ट करियर, तो व्हाट विल बी दैट क्रिस्प रोड मैप अकॉर्डिंग टू यू? अगेन सेम, द क्रिस्प रोड मैप इज सेम. आई वुड सजेस्ट देम टू गो थ्रू, फर्स्टली आई विल सजेस्ट देम गो थ्रू यूट्यूब वीडियोस बिकॉज दे एक्सप्लेन इन सच अ लेमन लैंग्वेज इट इज इजीली easy for you to grasp. And I would suggest don't go for the courses because they takes lot of amount and they suggest you guarantee placement and वैसा actually होता नहीं है. तो I'll suggest you go through YouTube. YouTube में आपको BAs के बहुत अच्छे videos मिल जाएंगे जो बहुत easy language में. आप एक syllabus निकालो, जो मैंने अभी points बोले ये syllabus के main points है. ये छोड़ के भी और भी points हैं, जैसे कि स्ट्रैटेजी एनालिसिस है, गैप एनालिसिस, रिस्क मिटिगेशंस, ऐसे और भी पॉइंट्स है. तो यू रिमूव प्रॉपर सिलेबस एंड फिर एक एक पॉइंट उठा के फ्रॉम यूडीमी और फ्रॉम यूट्यूब यू स्टार्ट लर्निंग इट. और फिर देखो कि उसको इन योर सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट लाइफ साइकिल में कैसे फिट किया जाए. दिस इज़ द मोस्ट ईजिएस्ट वे फॉर फ्रेशर्स टू लर्न. अंडरस्टूड. So now talking about the resources that you followed while you were preparing, what resources did you follow? Was it that only one book which you talked about? या उसके अलावा और कौन सी resources आपने follow करी? नहीं, मैंने जो अभी बताया ना, मैंने वही follow किया था. मैंने ना मतलब मैंने तो seniors से advice भी लिया था, मैंने देखा भी था कि मेरे senior BA वो कैसे काम कर रहे हैं. प्लस मैंने और उन्होंने मुझे सजेस्ट किया था कि तुम यूट्यूब पे जाके एक कंसेप्ट समझ में नहीं आ रहे तो बहुत सारे क्रिएटर्स रहते हैं जिन्होंने उस टॉपिक पे वीडियोस बनाए, तो तुम जाके हर क्रिएटर्स का वीडियो देखो, तुम हर क्रिएटर अलग एग्जांपल देके तुमको समझाएगा एंड देन यू विल अंडरस्टैंड द कंसेप्ट. तो मैंने वैसे स्टार्ट किया था. इट टुक टाइम, ऐसे नहीं हुआ कि इट वॉज़ ओवर नाइट और विद इन अ मंथ. इट टुक टाइम, आई बिलीव अराउंड 1 year. But yeah, whenever it happened, it was good. Got it. So how does an interview process look like for a BA? Kya kya rounds hote hain? And then what type of questions are asked? In interview, the first two rounds are technical round. First round, jo bhi hota hai, it is been taken by some technical person who is your most senior BA. And third round is your manager round. सो इन फर्स्ट राउंड दे बेसिकली ट्राई टू अंडरस्टैंड कि आपने रियली काम किया है. सो बेसिकली दे गिव यू वन केस स्टडी, एक या फिर एक सिनेरियो,
एंड दे आस्क यू टू गैदर द रिक्वायरमेंट्स और आप एक डॉक्यूमेंट बनाओ जैसे कि बीआरडी हो गया एफआरडी हो गया या फिर यूजर स्टोरीज लिखो विद एक्सेप्टेंस क्राइटेरिया एंड बेस्ड ऑन दैट डॉक्यूमेंट और केस स्टडी दे विल यू नो सिलेक्ट यू. Now in second round, they'll already they know the answers, so they'll take that your answer and they'll ask you why you have mentioned those points, and then they'll ask some technical questions to you regarding BAs. And then in third round, it's a manager round, just you know, manager level questions, why you want to join organization and those questions. Got it. So Neha, आपने बहुत अच्छे से सारी चीज़ें explain करी. Now coming towards the end of the podcast, so any advice that you would like to give to the freshers who are preparing for this role? So for freshers, I have just advised you don't take a stress because on my LinkedIn, many of the freshers, they get connected and they tell me, I have done SQL, I have done Power BI, I have done Tableau and still I'm not getting the opportunity. Why? Do I need to do Python as well, or there is R language, I need to do that as well. So they are asking me this kind of question frequently. For me, I have just one advice for the fresher: don't push yourself. Okay, if you want to go into data science, then that's fine, you can, this all will help you. But if you want to go as a business analyst, learn BA key concepts, because interview mein aapko BA ke key concepts se poocha jayega. जब भी मैं फ्रेशर्स का देखती हूँ, दे नो द टेक्निकल स्टफ बट बीए का पता नहीं है. दैट्स द रीज़न दे फेल बीए इंटरव्यूज. सेकेंड पॉइंट फॉर द फ्रेशर्स विल बी इम्प्रूव योर कम्युनिकेशन स्किल्स. ठीक है, आप फ्लुएंट नहीं हो, दैट्स फाइन, बिकॉज मुझे भी पहले बोला गया था कि यू शुड बी फ्लुएंट, इंग्लिश आनी चाहिए, बट व्हेन आई केम इनटू आईटी कोई इंग्लिश अच्छा नहीं बोलता, सो दैट्स फाइन, आपकी इंग्लिश अच्छी नहीं है, बट जो भी आप बोल रहे हो उसमें कॉन्फिडेंस आना चाहिए. So be confident, be good in English, not I would not say the highest level, but theek hai. Then your soft skills. So ye jo cheeze hai na, ye dekhi jaati hai, because since you are BA, to aap guide kar rahe ho samne wale insaan ko, to aap mein wo confidence hona chahiye. Aap agar bahut simple se use bol rahe ho na, to koi karega nahi. So that's the quality which interviewer checks when you are giving interview. So these are my two advice. थैंक यू सो मच नेहा, दैट वॉज रियली इंसाइटफुल. पूरी की पूरी पॉडकास्ट ही बहुत इंसाइटफुल थी और आपने सारी चीज़ें बहुत ही अच्छे से एक्सप्लेन करी. सो थैंक यू सो मच फॉर कमिंग ऑन माई चैनल, शेयरिंग योर एक्सपीरियंस एंड इनसाइट्स. थैंक यू सो मच शिवांगी अगेन फॉर इनवाइटिंग मी. सो गाइज, इफ यू लाइक द वीडियो, डोंट फॉरगेट टू हिट दैट लाइक बटन, शेयर इट टू योर फ्रेंड्स एंड फैमिली एंड सब्सक्राइब टू माई चैनल. एंड ऑल्सो नेहा का लिंक्डइन एंड अगर और कोई लिंक्स होगी तो वो मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, डोंट फॉरगेट टू चेक दैट आउट. अभी जैसा कि हमने पॉडकास्ट में डिस्कस करा कि आज के टाइम पे बीए रोल्स की कितनी ज़्यादा इंपॉर्टेंस है, लिंक्डइन के अकॉर्डिंग भी 2026 तक 11 मिलियन से ज़्यादा बिजनेस एनालिस्ट रोल्स ओपनिंग्स आने वाली हैं. सो हर कंपनी चाहती है कि बिजनेस और स्टेक होल्डर्स के साथ किस तरीके से फ्यूचर ट्रेंड्स को प्रेडिक्ट किया जाए, कैसे कैसे आउटकम्स प्रेडिक्ट किया जाए, सो दे डू हायर बीएस. सो दीज बीएस हेल्प द कंपनीज टू टेक प्रोएक्टिव डिसीजंस एंड डू रिस्क मैनेजमेंट. सो काफ़ी ट्रेंडिंग फील्ड है आज के टाइम पे ये, और हमें पता है कि आज के टाइम पे हम डेटा से सराउंडेड हैं, तो ये बिजनेस एनालिस्ट का काम होता है टू टेक डिसीजन बेस्ड ऑन एनालिटिक्स. सो इट्स हाई इन डिमांड राइट नाउ, और अगर अभी आप एज अ बिजनेस एनालिस्ट अपना करियर स्टार्ट करना चाहते हो, सो यू विल डेफिनेटली गेट अ कॉम्पिटिटिव सैलरी. सो रमैया कॉलेज ने KPMG के साथ कोलैब करके एक पोस्ट ग्रेजुएट बिजनेस एनालिस्ट प्रोग्राम लॉन्च किया है. रमैया कॉलेज की बात करें तो इट इज़ वन ऑफ द बेस्ट 100 बिजनेस स्कूल्स इन इंडिया. अब ये जो PGPBA प्रोग्राम है, इसमें यू विल गेट एक्सपीरियंस ड्रिवन करिकुलम एंड यू विल अंडरस्टैंड दैट हाउ एंड व्हाई दिस कोर्स कैन बेनिफिट यू. सो इस कोर्स से आपको एक एनालिटिकल प्रोफेशनसी मिलेगी, एंड अगर आपको कोई फाइनेंशियल सपोर्ट चाहिए कोर्स में, सो यू विल ऑल्सो गेट अ स्कॉलरशिप, एंड साथ साथ यू विल गेट अ प्लेसमेंट सपोर्ट सो दैट यू कैन स्टार्ट योर जर्नी एज अ बिजनेस एनालिस्ट. इनकी प्लेसमेंट ट्रेनिंग काफ़ी डिटेल्ड होती है, सो यू विल बी वर्किंग ऑन कैपस्टोन प्रोजेक्ट्स बाय KPMG, मॉक इंटरव्यूज, मास्टर क्लास ऑन लिंक्डइन, resume writing workshops, business communication workshops and workshops by industry experts. All these sessions will be really helpful if you are seeking out job in the current market scenario. Ab baat kare ki aapki career trajectory kya hogi as a business analyst. So you will be starting as a business analyst and as a fresher aap 5 se 12 lakh ki salary expect kar sakte ho. Then depending on the company you will become a senior business analyst. Ab senior business analyst ho agar aap, so aap 7 LPA se 15 LPA tak ki salary expect kar sakte ho.
उसके बाद यू विल बी प्रोमोटेड टू अ प्रोजेक्ट मैनेजर जहाँ पर आपकी सैलरी 10 LPA से 20 LPA के बीच में होगी. देन यू बिकम अ लीड बिजनेस एनालिस्ट जहाँ पे आपकी सैलरी 10 LPA से 20 LPA के बीच में होगी अगेन. एंड देन फर्दर यू बिकम एन एनालिटिक्स मैनेजर जहाँ आपकी सैलरी 15 LPA से 25 LPA तक हो सकती है. सो अगर आपको क्लैरिटी नहीं थी कि किस तरीके की सैलरी मिलती है फॉर बिजनेस एनालिस्ट रोल्स, सो मैंने बहुत अच्छे से पूरा बाइफर्केशन करके आपको बता दिया है. सो काफी कॉम्पिटेटिव सैलरी मिलती है BAs को. नाउ टॉकिंग अबाउट कोर्स की एलिजिबिलिटी क्या है. सो इफ यू आर अ वर्किंग प्रोफेशनल यू कैन डेफिनेटली गेट एनरोल्ड इन द कोर्स. कोर्स का फीस 1.95 लाख है बट फर्स्ट 30 स्टूडेंट्स के लिए 45,000 का स्कॉलरशिप है. कोर्स की ड्यूरेशन की बात करें सो इट्स अ 12 मंथ्स कोर्स एंड सारी की सारी क्लासेस इन कैंपस होंगी यानी कि ऑफलाइन होंगी. मॉड्यूल्स की बात करें सो यू विल बी लर्निंग आर, पाइथन, SQL, वेब स्क्रैपिंग, NLP, HR एनालिटिक्स, बिजनेस एनालिटिक्स, फाइनेंस एनालिटिक्स, रिटेल एनालिटिक्स, यानी एंड टू एंड आप सारी चीज़ें बहुत अच्छे से सीख सकते हो. एंड फैकल्टीज की बात करें तो सारी की सारी फैकल्टी KPMG के कंसल्टेंट्स हैं. सो दे आर इंडस्ट्री एक्सपर्ट्स एंड दे कैन रियली गाइड यू वेल. नाउ इफ यू आर कन्फ्यूज एंड यू आर नॉट एबल टू डिसाइड कि आपको किस तरीके से स्टार्ट करना है, स्टार्ट करना चाहिए कि नहीं स्टार्ट करना चाहिए अपना BA जर्नी, देन यू कैन डेफिनेटली गेट कनेक्टेड विद देयर काउंसलर्स एंड मेक योर माइंड. सो गाइज इफ यू आर इंटरेस्टेड तो डिस्क्रिप्शन और पिन कॉमेंट में मैं एक लिंक दे रही हूँ, जाकर वो गूगल फॉर्म भर दो. और अगर आज की पॉडकास्ट अच्छी लगी है सो डोंट फॉरगेट टू हिट दैट लाइक बटन, शेयर इट टू योर फ्रेंड्स एंड फैमिली एंड सब्सक्राइब टू माय चैनल. एंड डोंट फॉरगेट टू हिट द बेल नोटिफिकेशन सो दैट यू गेट नोटिफाइड व्हेनेवर आई पोस्ट माय न्यू वीडियो. थैंक यू सो मच.